स्वागत करता हूं हमारे नए YouTube शॉर्ट्स में। महाराष्ट्र के पुणे के खराड़ी क्षेत्र के निवासियों को हाल ही में एक अजीब घटना ने स्तब्ध कर दिया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो सामने आया जिसमें मच्छरों का एक भयानक झुंड दिखाई दे रहा था जो मुठ्ठा नदी पर घूर्णी बना रहा था। यह नदी केशवनगर खराड़ी में स्थित है और यह पूरी तरह से हाइसिंथ से ढकी हुई है। यह वीडियो लोगों ने व्यापक रूप से फिर से साझा किया। कुछ लोगों ने इस अजीब घटना पर हैरानी जताई, जबकि कुछ लोगों ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया को टैग करके प्राधिकरणों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। इसे खतरनाक मानते हुए कई लोगों ने पानी के हाइसिंथ को हटाने की मांग की, जो पानी के ऊपर मोटी परत में गुच्छों में फूलते हैं और पूरी सतह को कब्जा कर लेते हैं। दोस्तों, यह एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है और हमें इसे उजागर करने की जरूरत है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। याद रखिए, हम सब मिलकर इसे बदल सकते हैं। जय हिंद।